आज अपनी बाइक को लेकर सुमेर सागर आया हुआ हूँ भाइयों। और अपनी बाइक में कुछ मॉडिफिकेशन कराना था, जो करा रहे हैं। अभी तो फ़िलहाल बाइक ऐसे दिख रही है, कराने के बाद देखते हैं। जो लगवाना था वो लग गया भाई। देखिए, ये लगा है, ये भी लगा है, और ये लगवाए हैं, ये लिखवाए हैं। कैसा लग रहा है भाई? देखिए, ऐसा ही दिख रहा है भाई। इसी दुकान पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। और सामने से लुक देखिए भाई, ऐसा लग रहा है।